बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त वीडियो लेकर आई हूँ। ये वीडियो नज़ला ज़ुकाम बलगम के बारे में है। जब आपका गला ख़राब हो या आपको सीने में पेन हो, चेस्ट में पेन हो, बहुत ज़्यादा फ्लू हो, छींकें हों, नाक से पानी बह रहा हो या गले में पेन हो, चेस्ट में पेन हो, जैसे कि नज़ले की अलामात होती हैं। अगर आप इस चीज़ का शिकार हैं तो अपने नज़ला ज़ुकाम को फ़ौरी तौर पर ठीक कर सकते हैं। अगर आप नज़ला ज़ुकाम की वजह से अगर आपके सर में दर्द है, फ़ोरहेड में पेन है या पेशानी में पेन है, नाक की हड्डी में, आँखों की हड्डियों में अगर पेन है, उस सूरत में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आम अलामात है नज़ले और ज़ुकाम की, जिसमें आप फ़ौरी तौर पर रिलीफ़ ले सकते हैं इस टोटके के साथ। बहुत ही अच्छा टोटका है, ये मेरा आज़माया हुआ है, इसलिए मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। नाज़रीन, आपने करना ये है कि एक गर्म दूध का ग्लास लेना है और इसमें 2 चम्मच आपने शहद को ऐड करना है। अच्छा सा इसका मिक्सर तैयार कर लेना है। रोज़ाना रात को सोने से पहले आपने इसको इस्तेमाल कर लेना है। जितने दिन आपकी तबीयत अपसेट है, जितने दिन आप चाहते हैं आपका गला ठीक हो जाए, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आम रूटीन में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये दूध बन जाएगा, बहुत ही अच्छा ये मिक्सर बन जाएगा। नज़ले ज़ुकाम के अलावा ये चेहरे की छाइयों के लिए मुकम्मल इलाज है। इससे आँखों के हल्के, चेहरे की छाइयाँ मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएँगी अगर आप इसको अपनी रूटीन बना लेंगे। ये दूध बहुत ही अच्छा है, ज़ायकादार भी है, चीनी आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। 1 गिलास गर्म दूध ले लेंगे और 2 चम्मच आप शहद ले लेंगे। 1 गिलास में 1 गिलास मैंने लिया है ऑलरेडी, इसमें मैं गर्म दूध ऐड करने लगी हूँ। अब हम इसमें शहद को ऐड करेंगे, तकरीबन 2 चम्मच। दूध आपने गर्म ही लेना है ताकि आपके गले को रिलीफ मिले, नज़ले ज़ुकाम को रिलीफ मिले, सर दर्द को रिलीफ मिले। अगर आप आम रूटीन में पीना चाहते हैं तो नीम गर्म भी ले सकते हैं, गर्म अगर आप नहीं पी सकते तो। अक्सर औक़ात यूँ होता है कि बाज़ अफ़राद जिनको नज़ला ज़ुकाम की शिकायत होती है, वो जौहर जोशांदा इस्तेमाल कर लेते हैं। जौहर जोशांदा जब हम इस्तेमाल कर लेते हैं, वो हमारे सीने पे एक बोझ सा बना देता है, जम जाता है नज़ला ज़ुकाम बलगम। उस सूरत में हमें घुटन सी, सफोकेशन सी महसूस होती है। तो जब आप इस दूध का इस्तेमाल करेंगे, आपको बहुत अच्छा फ़ील होगा। आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। 2 चम्मच शहद को, 1 चम्मच तो मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, अब तकरीबन दूसरा चम्मच मैं ऐड करने लगी हूँ। 1 चम्मच बराबर हम इसमें शहद डाल देंगे। ये हमारा मिक्सर बिल्कुल तैयार हो चुका है। बच्चों की सेहत को ठीक रखने के लिए आप रोज़ाना बच्चों को भी दे सकते हैं शहद वाला दूध, आप खुद भी पी सकते हैं। नज़ला ज़ुकाम की सूरत में बहुत ही आपको ये रिलीफ देगा और दवाइयों का इस्तेमाल करने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।